اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك سميع المجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات إنك لجعلت لكل شيء قدرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الهداة المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد اللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أعداء الله بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا ما شاء الله وكانوا بآياتنا يوقنون ایک صلوات پڑھیں مر محمد و آل محمد صل على محمد و آل محمد اس عشر مجالس کی سلسلہ وار مجالس کا یہ آخری سلسلہ ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اپنے حبیب کے ذریعے کہ من لم یشکر المخلوق لم یشکر الخالق یہاں ابھی کچھ شکر گزاریاں ادا کی گئیں میں بھی اپنی جانب سے خاص و عام انتظامیہ اور جو افراد شامل ہوئے ہیں مراسم ابا عبداللہ حسین علیہ الصلاۃ والسلام کو برگزار کرنے کے لیے جنہوں نے شمولیت اختیار کی ہے سب کا میں ممنون ہوں مشکور الحمدللہ تمام موضوعات کو آپ نے نحو احسن سنا توجہ فرمائی اور ظاہر ہے جو عنوان تھا ہم نے کوشش یہ کی زیادہ سے زیادہ آیات آپ کی خدمت میں پیش کریں الحمدللہ بنحو احسن آپ نے آیات کو سنا اسے سمجھا اور اس بات کا ثبوت دیا کہ جس طرح حسین قرآن سے جدا نہیں ہے ہم حسین کے چاہنے والے اور ماننے والے بھی قرآن سے اللہ نے گرامی مختلف حوالے امامت کے حوالے سے میں نے اپنے عنوان کے ذیل میں آپ کی خدمت میں پیش کیے میں تکرار نہیں کرنا چاہتا لیکن آج جو ختم کلام ہے اس میں یہ عرض کرنا ہے کہ امامت سے انسان فیض پاتا ہے تو لہٰذا فیض کے لیے حب کے ساتھ معرفت کے ساتھ اطاعت شرط ہے اور ساتھ ہی ساتھ ان کی زیارت کرنا اور عملی طور پر ان سے متمسک رہنا لہٰذا میں آج آپ کی خدمت میں زیارت ابا عبداللہ حسین کی فضیلت کو پڑھنا چاہتا ہوں ایک تو زیارت وہ زیارت ہے کہ جو آپ سینٹر میں پڑھتے ہیں اور ایک وہ زیارت کہ جو عملی طور پر جاتے ہیں بعض وقت ہمارے یہاں یہ سوال ہوتا ہے کہ بھئی اتنی زیارت کیوں پڑھی جائے مثلا ہر روز کیوں زیارت پڑھی جائے یہ سوال ہوتا ہے یا شاید ہوا بھی ہو یہاں پر کسی عنوان سے کہ کیا ضرورت ہے یا کچھ حضرات میرے احباب خود امریکہ میں جنہیں جانتا ہوں وہ ہر سال ایک سے دو مرتبہ زیارت امام حسین علیہ السلام کو جاتے ہیں یا بلکہ تین مرتبہ بھی
चूंकि अल्लाह ने उन्हें अता किया है, पैसा दिया है, तो वो बजाय इसके के वेकेशन पर किसी दुनियावी जगह पर जाए, जाते हैं कदम बोसी अब अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम तो मुझसे कहते हैं मौलाना मैं अरफा वहां पर होता हूँ, अरबईन पर वहां पर होता हूँ, आशूरे पर वहां पर होता हूँ, लोग मुझ पर एतराज करते हैं इतनी ज्यारतें क्यों। तो मैंने कहा उनसे जवाब में आप सिर्फ यही कहिए कि मैं इतनी ज्यारतें इसलिए करता हूँ क्योंकि हमारे मौला ने कहा है हुक्म की तामील करना। सबसे पहली हदीस जो मेरे मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम मुशीअतना बिज़ियारत कब्र हुसैन, हमारे शियों को हुक्म दो कि वो जाएं और ज़ियारत कब्र हुसैन को अंजाम दें। हुक्म दो यानी हुक्म देने से पहले अल्लाह ने कहा लिमा तकूलूना मा ला तफअलून, तो इसका मतलब यह है कि पहले खुद इंसान ज़ियारत करे और ज़ियारत करने के साथ साथ लोगों को हुक्म दे के वो जाएं और ज़ियारत कब्र हुसैन अंजाम दे। मुरूशियतना मुरू अम्र से है, मुरूशियतना बिज़ियारत कब्र हुसैन फइन्ना इतियानहु मुफ़्तरदुन अला कुल्लि मुमिनिन युकर्रु लिल्हुसैन बिल इमामत मिन अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला। क्या रिवायत है, अगर कोई शख्स यह एतकाद रखता है कि इमाम अल्लाह की जानिब से मुंतखब होता है और हुसैन के इमामत का इंतखाब अल्लाह ताला ने किया है तो उस पर फरीजा है कि वो ज़ियारत अब अब्दुल्लाह हुसैन। यही वजह है, तो यहाँ इस रिवायत में लफ्ज़ मुफ्तरस मुफ्तरस फरीजा के माना इसके होते हैं। और फिर उसके बाद मेरे मौला ने एक अपनी मोमिना से चाहने वाली से कि जिसका नाम उम्मे सईद था उससे पूछा क्या तुम ज़ियारत हुसैन पर जाते हो तज़ुरीन कब्र हुसैन, तो उसने पलट कर मौला से कहा नाम हाँ मौला मैं ज़ियारत कब्र हुसैन पर जाती हूँ। अब इमाम ने फरमाया कि ज़ुरी है ज़ियारत करो, चूंकि औरत से खिताब है, चूंकि ज़ियारत अबा अब्दुल्लाह हुसैन वाजिब है औरतों पर भी और मर्दों पर भी। इरानी इन दो रिवायतों को मैंने आपकी खिदमत में पेश किया, एक रिवायत में लफ्ज़ मुफ्तरद आया है, दूसरी रिवायत में वाजिबतुन अलर रिजाल वन निसा आया है, तो मुफ्तरस के माना भी वाजिब के हैं और वाजिब के माना भी वाजिब के हैं। तो अब क्या वाकई तौर पर अबा अब्दुल्लाह हुसैन की जियारत पर जाना शिया पर वाजिब है, तो उलमा ने कहा इन रिवायात को मद्देनजर रखते हुए कि जिस तरह हज इस्तेताअत पर वाजिब होता है उसी तरीके से अल्लाह को मान के साहिब इस्तेताअत हैं तो ज़ियारत अबा अब्दुल्लाह हुसैन मुस्तहब नहीं बल्कि वाजिब हो जाती है। नारे محمد حبيب خدا صلوات बहुत अहम किताबों में लिखी हुई है, कामिल ज़ियारा ज़ियारत की बड़ी अहम किताब है, मल्ला याहुरुल वकी जो है बहुत अहम शेख सदूक की किताब है, और वसाइल शिया और जो रिवायत में पढ़ने जा रहा हूँ इनका माखस इन्हीं रिवायतों से है। तो अब इतनी ताकीद क्यों कही गई, ये कहा गया मुफ्तरस या वाजिब का लफ्ज इस्तेमाल हुआ, चूंकि ज़ियारत अबा अब्दुल्लाह हुसैन में बे इंतहा फवाइद पोशीदा है, इसलिए मेरे मौला ने फरमाया कि मन अता कब्र अब्दी अब्दुल्लाह हुसैन मन ज़ारा कब्र अबी अब्दुल्लाह हुसैन कमन ज़ार अल्लाह फौक अर्शे। जो ये फायदा है कि अगर कोई शख्स ज़ियारत कब्र हुसैन को आता है तो गो के उसे ज़ियारत परवरदिगार का सवाब आता है। अगर इंसानों को पता चल जाए कि क्या क्या फजीलतें पोशीदा हैं ज़ियारत इमाम हुसैन में, उन फजाइल को अगर वो समझने लगे तो ज़ियारत में अब अब्दुल्लाह हुसैन की अपनी जानों को कुर्बान। लमातू शौकन
शौक इश्तियाक के जियारत में वो अपनी जानों को भी गवाह देने के लिए आमादा होंगे। यही वजह है तारीख में देखा गया जितना ही जालिम बादशाह हो उसने रास्ते रोके हो पाबंदियां लगाई हो लेकिन अहले बैत अतहार के मानने वाले जो फसले जियारत को समझते हैं तमाम मसाइब को उन्होंने सहा लेकिन दामन जियारत को नहीं छोड़ा। सलावात में मोहम्मद व आले मोहम्मद इसका मतलब यह है कि वो हुसैन वो फैज़ इलाही है कि जिससे आप मुत्तसिल होंगे तो आप मुंतही होंगे लिका अल्लाह की तरफ। बेशक एक सलावात पढ़े मर मोहम्मद व आले मोहम्मद दूसरी रिवायत ज़ियारत परवरदिगार के साथ साथ गुनाहों की बख्शिश मंजारा इस रिवायत को बड़ी तवज्जो के साथ सुने मंजारा कब्र अबी अब्दुल्लाह हुसैन आरिफम बहक्के जो ज़ियारत इमाम हुसैन अंजाम दे आरिफम बहक्के इमाम के हक की मारिफत रखता हूँ उसके गुज़श्ता और आइंदा तमाम गुनाहों को बख्श देता है। लेकिन शर्त क्या है तवज्जो चाहूंगा चूंकि जाहिर सी बात है अइमा की रिवायतें ऐसी यूं ही नहीं होती हैं हवाई बल्कि उसके अंदर कुछ कंडीशंस भी हैं। फरमाया मन ज़ारा कब्रा भी अब्दुल्लाह हुसैन आरिफम बिहक्के ये कंडीशन है मारिफत हो आपके हक की। यह दूसरी रिवायत में आया है इदा आरफा हक्कहू व हुरमतहू व विलायता जब मारिफत हक हो हुरमत व एहतराम का लिहाज हो और उसकी विलायत को आपने तस्लीम किया हो उसके तसर्रुफ में आप हो और जब मेरे मौला से पूछा कि आरिफम बे हक्के को मजीद वाज़ह किया जाए तो मेरे मौला इमाम रज़ा ने फरमाया मोमिन जो ज़ियारत कर रहा है वो इस बात का यकीन रखे कि इमाम की इताअत वाजिब है गरीबन शहीद और ये मेरा इमाम गरीब शहीद है। तो अब जब ये मारिफत और इरफान होगा कि मेरे मौला की इताअत मुझे करनी है तो जाहिर सी बात है इताअत भी करेगा पक्का शिया होगा हकीकी माना में। लेकिन चूंकि इंसान मासूम तो नहीं है खता अगर हो जाए इताअत के बावजूद भी तो ज़ियारत हुसैन से वो खताएं जो पहले हुई थी और आइंदा होने वाली है ये ज़ियारत तमाम गुनाहों के असर को खत्म कर दिया है। सलावात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद अल्लाह ने इरामी ये फायदा है लेकिन शर्त वही है कि हमें इताअत करनी चाहिए। इसलिए मैंने कहा मौला की बातों को सुने अकवाल को सुने फजाइल को सुनते हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अकवाल को भी हम सुनते हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इताअत भी हम करते हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह लेकिन ये दर्जात हुब्ब व इताअत व मोहब्बत को बढ़ाया जाए एक ही क्लास में इंसान न रहे एक से दूसरे में जाए दूसरे से तीसरे में जाए। यही वजह है कि मासूम के असहाब में भी जो मरतबा कुमैल का था वो सलमान का नहीं था जो सलमान का था वो अबू ज़र का नहीं था। तो जाहिर सी बात है मारिफत में इंसान एक जगह न रुके हुब में एक जगह न रुके दर्जात को बढ़ाता जाए ऐसा दर्जात को बढ़ाए कि इमाम कहे कि मैं तुम्हारे अमल से खुशहाल हूँ। सलावात पढ़े मर मोहम्मद व आले उम्र हमारी ज्यादा हो जाए पैसा हमारे पास ज्यादा हो जाए ठीक है और भलाओं से हम महफूज रहें ये चाहते हैं कि नहीं चाहते। हर आदमी यहाँ जो बैठा है वो दूल्हारी उम्र चाहता है और चाहना भी चाहिए दुआ भी मांगनी चाहिए चूंकि जिंदगी नेमत परवरदिगार है। तो मेरे मौला ने कहा कि मन अता कब्र अबी अब्दुल्लाह हुसैन तो अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमाता है यज़ीदु फिर रिज़्क उसके रिज़्क में इजाफा होता है व यमुद्दु फिल उमर उसकी उम्र में इजाफा होता है व यदफ़ु मदाफ़िअस्सु और जो बलाएं हैं ज़ियारत हुसैन बलाओं से इंसान को तहफ़्फ़ुज़ देती है। अगर हम बलाए कोरोना में गिरफ्तार हैं तो बेहतरीन रेमेडी यह है कि ज़ियारत अब्दुल्लाह हुसैन कम से कम घरों में एक मर्तबा हर रोज पढ़े एक सलावात पढ़े मर मोहम्मद व आले मोहम्मद यज़ीदु फिर रिज़्क में इजाफा होता है ज़ियारत हुसैन से
भैया मौत तो फिर उमर उम्र में तमदीद होती है, इजाफा होता है भैया, दफा उम्र आतसु और बलाओं से इंसान को हिफाजत हासिल हो जाती है। तो अब उम्र कैसे बढ़ती है? बढ़ाने वाला अल्लाह तबारक व तआला है। लेकिन पांचवें और छठे इमाम ने बड़ी अजीब रिवायत फरमाई है, फरमाते हैं कि जैसे ही आप जियारत की कस्त से करबला मुअल्ला जो जा रहे हैं, घर से निकलेंगे और जियारत पर आप जितने वक्त वहां पर रहे और वापस आए, पांचवें इमाम और छठे इमाम ने फरमाया अल्लाह ताला इस 10 दिन के 15 दिन के इस सफर को आपकी उम्र में शामिल ही नहीं करता। यानी ये जो उम्र का आपने हिस्सा लगाया है अपनी 4 दिन 5 दिन 15 दिन लोग जाकर रहते हैं अपनी इस्तेआत के मुताबिक, तो अल्लाह इसे आपकी जिंदगी में इसका मुहासिबा ही नहीं हो। वो कि अगर आपने 15 दिन वहां काटे तो वो आपने 15 दिन नहीं काटे बल्कि वहीं पर आप उम्र को छोड़कर गए जब आपने सफर शुरू किया था। इस्लामात पढ़े मोहम्मद व आल मोहम्मद यजीद फिर रिज़्क व यमुद्द अल उमर व यमुद्द फिल उमर व यदफ मदाफ अस्सु, बलाएं जो है खत्म होती हैं। और फिर उसके बाद एक अजीम जो सवाब इंसान को हासिल होता है, हज और उम्रे का सवाब, तवज्जो के तालिब अजाने गिरामी, हज पर जाना जाहिर सी बात है उसके मसाइल अलग हैं। जो लोग हज पर जाते हैं आजकल, तो मसला ये हो गया यूनाइटेड किंगडम में आप अगर एक मरतबा चले गए, अगर इंतजामिया में से नहीं है तो 5 साल तक नहीं जा सकते हैं, ये कुछ कानून है बात, वो किस तरह से होता है ठीक है। तो जिस शख्स ने हज अंजाम दिया सो दिया, लेकिन अगर साहब इस्तेआत नहीं हुआ तो ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो वसीला है कि जिससे सवाब हज भी हासिल होता है। तो इस ज़िम्न में मेरा मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम कई रिवायात है कहा कि अगर ज़ियारत पर तुम गए करबला मुअल्ला तो एक ज़ियारत हुसैन के बदले में अल्लाह तबारक व तआला एक हज और एक उम्र का सवाब अता करता है। और ये बात मैं आपकी खिदमत में चुके कुछ कंपैरिजन में करने जा रहा हूँ, तो ये कंपैरिजन जो है वो हज मुस्तहब से है, वाजिब से नहीं है, क्योंकि मुस्तहब का टकराव वाजिब से नहीं होता है। तो जब मेरे मौला ने ये कहा कि हुज़ैफा बिन मंसूर एक सहाबी है इमाम का, उससे मेरे मौला ने छठे इमाम ने पूछा कम हज इसरा, कितने हज किए हो तुमने? तो उसने कहा मौला मैंने 19 हज किए हैं। तो एक मरतबा मेरे मौला ने जब ये सुना तो कहा कि ऐ हुज़ैफा जब तुम 21 हज अंजाम दोगे तो तुम्हारा मर्तबा उस शख्स के बराबर होगा जिसने एक मर्तबा ज़ियारत ए बाहुबिल्लाह किया। वाह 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 वाह, एक सलाम हाथ पड़े मन मोहम्मद उसके बाद एक रिवायत में मिलता है कि अल्लाह तबारक व तआला 20 हज का सवाब अता करता है। एक रिवायत में मिलता है कि इंसान ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अगर वो ज़ियारत हुसैन अंजाम दे तो रसूलुल्लाह के साथ उसने 100 हज और 100 उम्रे अंजाम दिए। एक रिवायत में 80 का आदद मिला है ठीक है जी। अब अजान गिरामी एक और रिवायत मेरे मौला की है जिसे मफाती में भी शेख अब्बास कुम्मी ने लिखा है, कहते हैं कि अगर आम दिनों में आप ज़ियारत कब्र हुसैन पर जाएं बगैर मुनासिबत के आम दिन में तो अल्लाह तबारक व तआला 20 हज 20 उम्रे का आपको सवाब अता करता है और इन 20 जंगों का सवाब हासिल होता है कि जो आपने नबी मुरसल या इमाम आदिल के साथ लड़ी, नबी मुरसल या इमाम आदिल के साथ लड़ी हूँ। और फिर उसके बाद फरमाया जो शख्स ईदैन ईद के वक्त जाए कब्र हुसैन की जियारत के लिए तो अल्लाह तबारक व तआला 100 हज 100 उमरे और 100 वो जंगे के जो नबी मुरसल या इमाम आदिल के साथ लड़ी हो उसका सवाब अता करता है। और सबसे ज्यादा सवाब रोजे आराफा पर है कि जो शख्स आराफे में जियारत अबा अब्दुल्लाह हुसैन को रोजे आराफा बजा लाए तो अल्लाह ताला 1000 हज 1000 उमरे और 1000 जंगों का सवाब अता करता है। इस्लामात पढ़े मोहम्मद व आल मोहम्मद। तो अब सवाल ये पैदा हुआ कि बाद रिवायतों में आया कि एक हज एक उम्रा,
बाद में आया है कि 100, बाद में आया है कि 80, बाद में आया है कि 20। तो अब ये रिवायात में इख्तिलाफ कैसे है? तो मैंने गुज़श्ता मजलिस में आपकी खिदमत में अर्ज किया, जब रिवायात में इख्तिलाफ होता है तो उलमा जमे बैनल रिवायात करते हैं, जमा करते हैं और उनका एक हल बतलाते हैं कि क्या मानी है। तो मेरे मौला ने कहा कि ये जो रिवायतों में एक हज एक उम्र का तस्करा है, बाद में 20 का, बाद में 80 का, ये इख्तिलाफ रिवायात इस वजह से है कि जो सवाब है वो इंसान की मारिफत के एतबार से हासिल होता है। तो जिसकी जितनी मारिफत उतना सवाब हज्जों का परवरदिगार उसे अता करता है। सलावात पढ़े मेरे मोहम्मद व आल और कमाल की बात यह है कि मेरे मौला ने कहा कि अपने हज को तमाम करो हमारे ज़ियारत पर। तवज्जो का तालिब मासूम की हदीस है, इदा हज अहदुकुम फलयख्तम हज्जहु बिज़ियारतना फइन्ना ज़ियारतना इतमामुल हज। क्या कहते हैं, फरमाते हैं कि जब हम हज पर जाते हैं तो आमतौर से काफिलों का, ये भी मैं बात अर्ज कर दूं आपकी खिदमत में, काफिले वाले क्या करते हैं, पहले मदीना लेकर चले गए ज़ियारतें करवा ली, फिर हज होता है। लेकिन तरतीब अगर उलट हो सकती हो तो बेहतर है, अफजल है, क्योंकि मौला ने फरमाया कि हज को, अपने वाजिब हज को तमाम करो हमारी ज़ियारतों पर, यानी पहले हज अंजाम दे फिर ज़ियारत अइमा ताहिरीन पर जाए। क्यों? इसलिए कि हज हकीकी माना में हमारी ज़ियारतों पर तमाम होता है। तो तरतीब इस तरह से होनी चाहिए। और यही वजह है हज्जाने गिरामी ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आम ज़ियारत नहीं है, इसको हल्के में ना लिया जाए। क्यों? इसलिए कि हर मौके पर, चाहे वो खुशहाली का मौका हो या गमगीन का गमगीन मरहला हो, ज़ियारत इमाम हुसैन बारी हुई है। मैं मिसाल दे रहा हूँ आपकी खिदमत में, शबे जुमा ज़ियारत इमाम हुसैन है, रोज़े जुमा इमाम ज़ियारत इमाम हुसैन है, रजब के तमाम आमाल में ज़ियारत इमाम हुसैन है, शाबान में है, रमज़ान में, शबे कदर में, आमाल में ज़ियारत अबा अब्दुल्लाह हुसैन है। हर मोड़ मोड़ पर कहा गया कि हुसैन से मुतमस्सिक रहो, चूँकि हुसैन सफीने नजात है। और फिर उसके बाद अलामत मोमिन भी जब हमारे मौला इमाम अस्करी अलैहिस्सलाम ने बयान किया, तो मेरे मौला ने क्या फरमाया? फरमाते हैं कि मुमिन की निशानियों में से एक निशानी यह है कि वो 51 रकत नमाज पढ़ता है। ठीक है, 51 रकत नमाज, 17 रकत वाजिब है और दूसरी जोड़ लीजिएगा 51 रकत बनती है। तो मुमिन की निशानियों में से एक निशानी यह है कि वो 51 रकत नमाज हर रोज पढ़ता है। और फिर उसके बाद दूसरी निशानी यह है कि जब वो पढ़ता है नमाज तो सजदा करता है खाके शिफा, ये दूसरी निशानी है। और फिर उसके बाद फरमाया कि जब वो नमाज पढ़ता है वल जहरो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को बुलंद आवाज से पढ़ता है, क्योंकि जो दूसरे बरादरान हैं वो आहिस्ता पढ़ते हैं। क्यों हो सकता है? क्योंकि फजीलत अली इब्ने अबी तालिब है, अली ने फरमाया अन नुक्ता तो तहता बा के बाद के नीचे, यानी कुरान का नुब्बे लबाब अली इब्ने अबी तालिब। जो शिया है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को नमाज में हमेशा बुलंद आवाज से पढ़ेगा। वत्तखत्तुम बिल यमीन, और शिया मोमिन जो है वो अंगूठी पहनेगा हाथ में, तो जाहिर सी बात है इन अंगूठियों की भी फजीलत है। क्यों? इन्होंने हुब्बे अहले बैत अधार अलैहिस्सलाम का इकरार किया, अल्लाह ने इनके पहनने को मोमिन के लिए अलामात मोमिन में करार दिया। सलावात पढ़े मेरे मोहम्मद व आल मोहम्मद। كل قرآن حق دائما ناري حيدري ناري। फिर पांचवी अलामत मोमिन की क्या है? वो ज़ियारत अल अरबईन, अरबईन के दिन ज़ियारत अबा
اللہ موسیٰ علیہ السلام. تو عزیزو حج و عمرے کا ثواب ہے ہر جگہ کہا گیا, اور جو شخص واقعا مفترض اطاعت گزار بندہ جب زیارت کر لیتا ہے تو اس کو اللہ یہ فضیلت بھی عطا کرتا ہے کہ وہ قیامت میں دن قیامت کے دن وہ شخص شفیع قرار پاتا ہے. توجہ کا تعلق شفاعت ایک مرتبہ ہے جو کہ انبیاء کو دیا گیا ہے, اولیاء کو دیا گیا ہے, لیکن مؤمنین میں اگر یہ پوچھا جائے کہ کون شخص دوسروں کی قیامت میں شفاعت کرنے کے قابل ہے تو روایت آگے بھانی پڑتی ہے, کہتی ہے زائر ابا عبداللہ حسین مشفعن یوم القیامت لمئت رجل, زائر ابا عبداللہ حسین سو لوگوں کی قیامت کے دن شفاعت. نعرہ حیدری شفاعت شافع پہ بھی انسان بن جاتا ہے, یہ روایت مولا کی ہے. اور پھر اس کے بعد انسان بہت مرتبہ سوال ہوتا ہے, ہم سے بھی پوچھا جاتا ہے مولانا دعائیں قبول نہیں ہو رہی کیا کیا جائے؟ تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر صاحب استطاعت ہے ٹکٹ خریدیے مولا کے پاس, کیونکہ جو بقعا ہے قبر امام حسین علیہ السلام کو جگہ ہے کہ جہاں پر دعائیں انسان کی قبول ہوتی ہیں. میرے مولا امام باقر علیہ السلام, اللہ تبارک و تعالی نے جو امام حسین کو جزا دی ہے, جو ریوارڈ دیا ہے, ان اللہ اول الحسین من قتل ہی, آپ کی شہادت کے حوالے سے, ان جعل الامامت فی ذریت, امامت کو ذریت حسین میں رکھا, والشفاء فی تربت, اور آپ کی تربت میں شفا ہے, خاک شفا بحث ہو چکی ہے, واجابت الدعاء عند قبره, اور قبر ابا عبداللہ الحسین پر دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو امام حسین علیہ السلام زیارت پر جائیں تو یہ ایک ریوارڈ ہے کہ میرے مولا کے وسیلے سے بہترین باب اللہ ہیں, اللہ کا دروازہ ہے کہ جن سے اللہ تبارک و تعالی دعا کو قبول کرتا ہے. تو اگر کوئی اہم حاجات ہے زندگی میں تو جائیے متمسک ہوئیے قبر ابا عبداللہ حسین سے. صلوات میں محمد اگر کسی کو جوار ائمہ چاہیے معصومین چاہیے تو زیارت حسین سے باپ کو حاصل ہوگی. قیامت کے دن من ارادا ان یکونا فی جوار محمد و علی و فاطمہ و الحسن و الحسین فلا یدع زیارت قبر الحسین, جو یہ چاہتا ہے کہ مجاورت میں رہے ان پنجتن پاک کے جنت میں تو کہا کہ اسے زیارت حسین قبر حسین کو نہیں چھوڑنا چاہیے. اور بعض لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کاش ہم کربلا میں ہوتے تو قربانی پیش کرتے, ان کے ساتھ ہے ہم شہادتوں کو پیش کرتے. تو ظاہر سی بات ہے جوار ائمہ بھی حاصل ہوتا ہے, محشور بھی اگر ہونا ہو تو اس کا بھی ایک نسخہ ہے. اس کا کیا نسخہ ہے کہ شب عاشور کوشش یہ کیجیے کہ زیارت امام حسین ہو, بنفس نفیس جائیں وہاں پر, کیونکہ روایت میں وارد ہوا ہے کہ جو شب عاشور جا کر قبر حسین کی کربلا میں زیارت کرتا ہے تو قیامت میں اسے اس طرح اٹھایا جائے گا ملتخن بدمہ, روایت میں آیا کہ وہ اپنے خون میں نہایا ہوا ہوگا جیسے شہدائے کربلا شہید ہوئے تھے. اور پھر اس کے بعد مولا کے اصحاب میں اس کا شمار. تو یہ عظمت ہے زیارت ابا عبداللہ حسین کی, اور یہی وجہ ہے جانے گرامی ہمارے ائمہ نے بار بار, جیسے امام حسین امام سجاد علیہ السلام گریے کے اوپر توجہ فرماتے تھے, اور زیارتوں کے حوالے سے کہا چھٹے امام کی یہ زیارت کے حوالے سے بہت ساری روایات وارد ہوئی ہیں. مثلا مثال کے طور پر ایک صحابی ہے میرے مولا کا جس کا نام صدیر ہے تاریخ میں, صدیر سے میرے مولا نے پوچھا کیا تم ہر روز میرے مولا کی زیارت کرتے ہو, حسین کی زیارت کرتے ہو؟ تو اس نے پلٹ کر کہا نہیں مولا. تو کہا ماں اشفا کو کیا جفا کر. یہ جملہ بڑے اہمیت سے سنیے گا کہ مولا نے جب پوچھا کہ ہر روز زیارت کرتے ہو ایسا دن, اس نے کہا نہیں مولا میں مولا کی ہر روز زیارت نہیں کرتا, ابا عبداللہ حسین. تو کہا تم جمعے میں پانچ مرتبہ زیارت کرتے ہو, ابھی عربی روایت کو میں وہ نہیں پڑھ رہا ترجمہ کر رہا ہوں. تو کہا جمعے کو پانچ مرتبہ زیارت کرتے ہو؟ کہا کہ نہیں. تو پھر اس کے بعد میرے مولا نے کہا مہینے میں ایک مرتبہ زیارت کرتے ہو مولا کی؟ تو کہا نہیں. پھر اس کے بعد پوچھا سال میں کیا زیارت کرتے ہو مولا حسین کی؟ تو کہا ہاں کچھ سالوں میں زیارتوں پر میں جاتا ہوں, زیارت میں کرتا ہوں,
और अक्सर साहब तो मुश्किल है, मुमकिन नहीं है। तो फिर मौला का जुमला आया, मा अजफा, तुम क्या जफा करते हो तुम हुसैन पर। लफ्ज़े से बन जफा के माना है सितम के, तो ज़ियारत ना करना सितम के बराबर है। तो उसने सरीर ने पलट कर मौला से कहा, मौला ये कैसे मुमकिन है, मैं तो फरसखों दूर हूँ कब्रे हुसैन से, हर रोज मैं कैसे ज़ियारत करूँ, जुमे में 5 मरतबा कैसे ज़ियारत करूँ, हर महीने कैसे ज़ियारत करूँ, और साल में तो जाहिर सी बात है कभी कभी मैं चला जाता हूँ। ये आप जो फरमा रहे हैं वो अमली तौर पर मुमकिन नहीं है मेरे लिए या किसी और के लिए भी। तो मेरे मौला ने कहा, तुम इरादा करो, हर चीज इम्कान के दायरे में खुद बखुद आने लगी। उसके बाद मेरे मौला ने कहा कि मैं जो ज़ियारत तुमसे कह रहा हूँ उसका ज़ियारत का मतलब जाकर ज़ियारत नहीं करना है, एक ज़ियारत हुजूरी है और एक ज़ियारत दूर से है। यानी जब इंसान जा सकता है कब्रे हुसैन पे तो जाए, लेकिन दूर भी अगर हो तो हर रोज इस बात का इजहार करे कि मौला हुसैन मैं दूर हूँ लेकिन ज़हनी तौर पर आपसे नज़दीक। इसीलिए मेरे मौला ने फरमाया कि अगर तुम हर रोज, हर मुसलमान का, हर शिया का फरीजा ये है कि हर रोज या जुमे को 5 मरतबा इस जुमले को कम से कम पढ़े ताकि जफा हुसैन पर ना हो। और वो जुमला क्या है, कहा ये कहा करो, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाह व बरकातुह। दो जुमले हैं, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाह जुमे का दिन हो तो 5 मरतबा। 5 मरतबा कैसे, हर नमाज के बाद आप, इस रिवायत में भी आया है के बुलंदी पर जाए, पहले जमाने में छत होते थे तो बुलंदी पर चले गए या पहाड़ की चोटी होती थी उस पर चले गए। जाने के बाद आपने दाहिनी तरफ देखा, बाईं तरफ देखा, आसमान की तरफ देखे, जो रिवायत के जो बारीकी जुमले हैं। तो इसके बाद कहा कब्र हुसैन की तरफ देखो, बस दो जुमले कहो, अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैका व रहमतुल्लाह व बरकातुह। तो अल्लाह ताला एक हज और एक उम्रे का सवाब। और जाने ग्रामीण, जब आप ज़ियारत का एहतमाम करेंगे तो हर सलाम का जवाब है, तवज्जो बता रहे हो, यानी ऐसा नहीं है कि आपने सलाम किया तो जवाब ना आए। जाहिर सलाम मुस्तहब है, जवाब सलाम वाजिब है। और अजीजो, जब हम ज़ियारत पर जाते हैं, ज़ियारत पर जब जाते हैं तो ज़ियारत के आदाब होते हैं। ज़ियारत का मतलब क्या है, मुलाकात करना, ठीक है। जैसे अरे फारसी जमाने जबान में ये लफ्ज़ ज़ियारत या पुरानी उर्दू में भी लिया जाता है, इस्तेमाल होता था और आज भी इस्तेमाल होता है कि आपकी ज़ियारत को मैं आया, यानी दीदार के लिए आपके आया मैं, ठीक है। तो जब हम ज़ियारत के लिए किसी की जाते हैं दीदार के लिए, ये लफ्ज़ दीदार में इस्तेमाल करूँ, ज़ियारत तो खैर बेहतर है कि मैं मखसूस रहे, चूँकि हमारे यहाँ ये इमाम के लिए इस्तेमाल होता है। तो अगर मैं किसी के दीदार के लिए गया तो जाहिर सी बात है कोई इस्तकबाल के लिए आता है, मेहमान नवाजी करता है। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का भी एहतमाम है कि जब आप ज़ियारत पर जाते हैं तो आपके इस्तकबाल के लिए आम लोग नहीं बल्कि 4000 फरिश्ते आते हैं। और मेरे मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम कि हर रोज ज़ियारत हुसैन अंजाम दे। तो ये 4000 मलक के जिनका सरदार मंसूर है, मंसूर ये सब के सब जो भी ज़ियारत को जाता है उसके इस्तकबाल के लिए जाते हैं। और फिर उसके बाद अगर कोई विदा करता है, खुदा हाफिजी करता है, तो उसके जाकर जो है खुदा हाफिजी करते हैं, विदा इमाम हुसैन की तो इन्होंने खुदा हाफिजी करनी है, आपको बदरका करना है। और फिर उसके बाद अगर कोई ज़ाहिर बीमार हो जाए तो उसकी आयादत की ली जाती है, अगर कोई मर जाए राह ज़ियारत में तो उसकी तशकीए जनाजा में 4000 मलक शरीक होते हैं और उसके लिए इस्तिग़फ़ार की दुआ करते हैं। बताने ग्रामी, ये सारे फ़ज़ाइल मनाक़िब हैं सिर्फ और सिर्फ ज़ियारत अबा अब्दुल्लाह हुसैन के। क्यों?
اس لیے کہ حسین ان الحسین مصباح الہدا وسفینۃ النجات, کہ حسین چراغ ہدایت ہے اور نجات کشتی ہے, اور نجات کا حصول صرف اور صرف متمسک رہنے سے اطاعت امام حسین سے حاصل ہوتا ہے. ہاں جناب گرامی, یہ مجالس کا جو سلسلہ ہے وہ اپنی انتہا کو پہنچا ہے, اور میں آج وہ مصائب آپ کی خدمت میں پڑھنا چاہتا ہوں کہ جو وداع جناب زینب سلام اللہ علیہا سے تعلق رکھتے ہیں. عزیزان گرامی, ہم نے اب تک جو گریا کیا ہے وہ گریا شہادتوں پر تھا, اب جو گریا ہے وہ گریا اسیری پر ہے, جادروں کے چھیننے پر ہے. میرے مولا امام سجاد سے منہال نے ایک مرتبہ پوچھا کہ مولا اتنا گریا کیوں کرتا ہے؟ تو مولا نے ایک بات کہی, کہا یعقوب کا ایک فرزند جدا ہوا تھا, اتنا گریا کیا انہوں نے کہ قرآن نے لکھا وہ بیضت عیناہ من الحزن, حزن سے آنکھوں کی بینائی چلی گئی یعقوب کے. تو کہا میرے اتنے خاندان بنی ہاشم کے فرد کربلا کے میں شہید ہو گئے, تو کیا میں گریا نہ کروں؟ ایک مرتبہ کہا مولا آپ ہی تو فرماتے ہیں کہ شہادت آپ کے لیے کمال اور افتخار کا ذریعہ ہے. تو میرے مولا نے پلٹ کر کہا واہ من حال, شہادت ہمارے لیے کرامت ہے اور سعادت ہے, لیکن کیا بیویوں کا کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام بے مقتوں چادر لے جایا جانا, یہ ہمارے لیے من حال کسی صورت قابل قبول نہیں ہے. عزیزان گرامی, یہی وجہ ہے کہ میرے مولا سید سجاد بے پردگی پر اسیری اہل بیت حرم پر بہت گر دیا کرتے ہیں. عزیزو, جیسے ہی 11 محرم کا دن رونما ہوا, راوی یہ کہتا ہے کہ عمر سعد نے اپنے پشتوں کو دفنایا اور اہل بیت اطہار خاندان بنی ہاشم اصحاب امام حسین کے لاشے ویسے ہی پڑے ہوئے تھے بے گور و کفن, کہ ایک مرتبہ ظالم نے یہ کہا کہ بیویوں کو اونٹ پر سوار کروایا جائے, اور روایت میں ملتا ہے کہ ایسے ہی سوار نہیں کیا گیا بلکہ اس نے تازیانہ اٹھایا اور تازیانے سے مارتا جاتا تھا, بیویوں سے کہتا تھا کہ آپ سوار ہو. عزیزو, جب بیویاں سوار ہوئی تو دو مرتبہ 11 محرم کو سوار ہوئی. عمر سعد نے دوسرا ظلم یہ کیا کہ کہا ان بیویوں کو اذیت دی جائے, اور وہ اذیت کیا ہے؟ اس جگہ سے قافلے کو لے جایا جائے جہاں پر نواسِ رسول کا جسم ہے. عزیزو, جیسے ہی قافلے کو وہاں سے لے جایا گیا, ایک مرتبہ رباب نے اصغر اور حسین کو دیکھا, ام نے فرمانِ قاسم کو دیکھا, زینب نے اول محمد و علی اکبر کو دیکھا, کوئی بیوی اونٹ کے اوپر بیٹھ نہ پائی. ایک مرتبہ سب بیویوں نے اپنے آپ کو اونٹ سے گرانا شروع کیا. رباب علی نے لقب اصغر کی قبر پر اور اپنے وارث مولا حسین کے پاس پہنچ گئی. جانے گرامی, سب بیویاں ماتم کرنے لگی. ایک مرتبہ روایت یہ کہتی ہے کہ یہاں پر زینب نے مرثیہ پڑھا اور فرمایا وا محمدا صلی علیک ملائکۃ السما, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہائے آپ پر تو ملائکہ سلام بھیجے, لیکن آئیے حسین کو دیکھے. ہذا حسینن مرمل بالدماء, اپنے خون میں نہایا ہوا ہے حسین, مقطع الاعضاء, جس کے اعضاء ٹکڑے ٹکڑے ہیں, وہ بنات کا سبایا اور آپ کی بیٹیاں نانا رسول اللہ اسیر بنا لی گئی ہیں. عزیزان گرامی, جیسے اس مرثیے کو پڑھا تمام دوست و دشمن حتی جانور بھی گریا کرنے لگے. عزیزان گرامی, پھر اس کے بعد دونوں ہاتھوں کو بلند کیا جناب زینب نے اور فرمایا اللہم تقبل منا قلیل القربان, پروردگارا اس قلیل قربانی کو تو ہم سے قبول فرما. عزیزان گرامی, پھر اس کے بعد ظالموں نے پھر سے بیویوں کو سوار کرنے کے سوار ہونے کے لیے کہا. ایک مرتبہ اسی عالم میں جناب سکینہ کو غش آ گیا, غش کے عالم میں بابا کو دیکھا, روح حسین سے ملاقات ہوئی. فرما رہے ہیں کہ اے سکینہ, جب جانا کوفے و شام کے راستے سے تو جہاں جہاں ہمارے چاہنے والے ملے ان تک یہ ہماری اطلاع پہنچا دینا کہ جب جب تم ٹھنڈا پانی پیو تو میری پیاس کو یاد رکھو, جب جب تم غریب کا ذکر سنو تو غربت حسین پر گریا کرو. جانِ گرامی, تمام بیویوں کو سوار جب کروایا زینب نے تو آخری
मर्तबा एक बीवी के हवाले से मिलता है जिनका नाम रुबाब है, और रुबाब नजर नहीं आई तो गई जो जाके मुतवज्जे हुई के कब्र हुसैन पर है जिसमें हुसैन के पास है। तो एक मर्तबा रुबाब से ज़ैनब ने कहा कि अब हम चलो काफिला जा रहा है। एक मर्तबा पलट कर रुबाब ने देखा और कहा कि ऐ ज़ैनब मैं मानती हूँ कि औला मोहम्मद की शहादत हो गई, लेकिन तुम जाओगी पलट कर तो तुम्हारे शौहर वालियों वाले सब अल्लाह मौजूद है, मैं करबला को छोड़ कर कैसे चली जाऊं, मेरा अली और अलअज़हर यहां, मेरा वालियों वारिस हुसैन यहां पर मौजूद है, बेगौर कफन हुसैन का लाशा। अज़ीज़ाने गिरामी तसल्ली देकर बीवी को सवार किया। अब अजीज़ो ये काफिला चला और उसके बाद रावी ये कहता है कि इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम जो कि अपने आप को ऊंट से नहीं गिरा पाए थे, क्यों नहीं गिरा पाए थे, इसलिए कि सैयद सज्जाद वो थे कि जिनको इतनी ताकत नहीं थी बीमारी की वजह से कि जो उठ सकें या बैठ सकें, ऊँट पर खुद से सवार नहीं हो सकते थे। तो ज़ालिमों ने क्या किया, नंगी पुश्त पर ऊँट की मेरे मौला सैयद सज्जाद को बांध दिया। अजीजों खुदा हाफिजी में दूसरी बीवियों ने हुसैन के जिस्म से खुदा हाफिजी की जिस्म से जिस्म को लगाया और खुदा हाफिजी की तसल्ली से की, लेकिन चूंकि मेरे मौला सैयद सज्जाद ऊंट से नीचे नहीं आ पाए तो ज़ैनब ने ये देखा कि चेहरे का रंग मुतगैर है, देखे सैयद सज्जाद की रूह बदन से निकलना चाहती हो, फौरन सैयद सज्जाद को अपनी तरफ मुतवज्जे किया ताकि बदन जिसमे रसूल से जिसमे हुसैन से निगाहें हट जाए। कहा माँ जाए मैं ये क्या देख रही हूँ, आपकी ये हालत कैसी हुई है? तो कहा फूफी अम्मा मेरी हालत ऐसी क्यों ना हो, मेरी जिस्म से रूह क्यों ना निकले, एक जवान बेटा मौजूद है लेकिन बाबा को दफना नहीं पा सकता क्योंकि हाथों में हथकड़ियां हैं, पैरों में बेड़ियां हैं, गले में तो के खारदार है। अजीजाने गिरामी ये काफिला चला और जब भी मेरे मौला वापस आए हैं, रिवायात में इख्तिलाफ है, तदफीन कब्रे तदफीन जिसमे हुसैन के लिए, जैसे ही सैयद सज्जाद मुअज्जज़े के जरिए आए और ये चाहते थे कि हुसैन के लाशें को दफनाएं, तो एक मर्तबा देखा बनी असद लाशों को दफना रहे हैं, अब्बास के लाशें को दफनाया जा रहा है और मोहम्मद के लाशें को दफनाया जा रहा है, सैयद सज्जाद हाजिर हैं। एक मर्तबा जब तमाम लाशों को दफना चुके सैयद सज्जाद, चूंकि इमाम की तदफीन सिर्फ और सिर्फ इमाम के हाथों हो रही है, एक मर्तबा मेरे मौला ने बनी असद से कहा कि जरा हसीर को लेकर आना। बनी असद ने बड़े ताज्जुब से कहा मौला हसीर किस लिए चाहिए? तो कहा क्या नहीं देखते मेरे बाबा का जिस्म है, सरहाने से उठाता हूँ तो टुकड़े उठते हैं, पाइकी से उठाता हूँ तो टुकड़े टुकड़ों में बदन तकसीम हो गया है, मैं अपने बाबा के टुकड़ों को बदन के हसीर में रखूंगा और सुपुर्द खाक करूंगा। अजीजाने गिरामी रावी ये कहता है जैसे ही टुकड़ों को हुसैन के जिस्म के हसीर में रखकर सुपुर्द खाक करना चाहते हैं सैयद सज्जाद, तो कब्र से दो हाथ नमूदार हुए कि जो रसूलुल्लाह के हाथ के मुशाबे थे। कहा रसूलुल्लाह की आवाज आई कि ऐ सैयद सज्जाद मेरे नवासे हुसैन को मेरे हवाले कर दो, सिपुर्दे खाक किया और फिर उसके बाद जब मिट्टी डाल चुके तो एक मर्तबा फरमाया ये उस हुसैन की कब्र है, आधा कब्र हुसैन गरीब अल्लज़ी क़तलूहु गरीबा गरीबा, ये उस हुसैन की कब्र है कि जिसे मजलूबियत में गुरबत में जालिमों ने करबला के मैदान में शहीद कर दिया। अला लअनतुल्लाहि अलल क़ौमिल ज़ालिमीन وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون پروردگارا تمام سے اس ذکر قلیل کو مجھ سے اور سامعین سے قبول فرما بار الہ ان اسرع مجالس سے جو ہم نے سیکھا ہے اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما بار الہ یہ ذکر حسین ہمارے لیے سب کچھ ہے پروردگارا حسین سفینہ نجات سبب حیات ہیں سبب ہدایت ہیں سبب حیات ہیں परवरदिगारा हुसैन के वास्ते से हम में जो परेशान हाल हैं तमाम किस्म की परेशानियों को बरतरफ फरमा, बारी इलाहा हम में जो बेरोजगार हैं उन्हें रोजी अता फरमा, बारी इलाहा हम सब की मुख्तलिफ हाजात हैं परवरदिगारा, बाबुल्लाह
حسین کے درج کے واسطہ ہے تجھے پروردگارہ ہماری تمام جائز حاجات کو قبول فرما پروردگارہ جو ہمیں بے اولاد ہیں باری لہا بتصدق علی و نباسدہ وہ تمام طفلان بچوں کا واسطہ جو کربلا میں شہید ہوئے پروردگارہ تیرے خزانے میں کمی نہیں جن کے یہاں اولاد نہیں انہیں اولاد نرینہ اور صالح عطا باری لہا ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم اسی طریقے سے عزاداری ابا عبداللہ حسین کو جس طرح برپا کرتے ہیں اس سے بہتر انداز میں اس عزاداری کو اپنی آئندہ نسلوں تک منتقل کر جن جن احباب نے اس میں اس عشر محرم میں ہر قسم سے دام درہ میں سخن شمولیت اختیار کی ہے پروردگارہ انہیں دو جہاں میں کامیاب ہوں تمام آفات سماوی و ارض سے ہم سب کو محفوظ فرما آخری اور اہم دعا ہماری یہ ہے کہ منتقم خون حسین انتقام خون حسین لینے والے امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے حضور میں تعجیل اور جب ہمارے آقا و مولا ظہور فرمائیں اس قابل بنا کے آپ کے احباب و انصار میں شامل ہو جائیں ماتم حسین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یا حسین